दोस्तों, कैसे हैं आप? सब ठीक हैं, खैरियत हैं? उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। अपारा इलेक्ट्रॉनिक्स में आपको वेलकम करता हूं। और एज़ पर यूजुअल स्केजुअल, जैसे मैंने आपसे मैं अपने जितने भी सब्सक्राइबर थे इनसे हमने यही बात की थी कि हम कोशिश करेंगे कि रोज़ हम आपको कोई ना कोई नई एक आइटम के ऊपर रिव्यू करवा लें। जितने भी हमारे पास आइटम है, तो टाइम को भी देखते हुए, और क्योंकि कस्टमर्स को डील भी करना होता है यहाँ पे, ये हमारा उस तरह से ऑनलाइन काम ये नहीं है हमारा। मैं मतलब खुद डील भी करता हूँ शोरूम के ऊपर। तो जैसे मैंने आपसे वादा किया था, अपने उस वादे के मुताबिक इंशाल्लाह अभी हम आपको रिव्यू कराने लगे हैं। और अभी मैं आपको रिव्यू करवाऊँगा जो हायर की ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन है, उसके ऊपर मैं आपको इंशाल्लाह अभी रिव्यू कराने लगा हूँ। हायर का जो सबसे इस वक्त जो सबसे चलने वाला मॉडल है वो है, उसका मॉडल नंबर आप नोट कर सकते हैं, HWM 85 826 तो 85 826 का रिव्यू आपको कराते हैं। आइए आप भी देख लें और देखते हैं कि इसके अंदर फंक्शंस क्या है, क्या क्या चीज़ें इसके अंदर, वो आपको हम दिखा दें। हायर वॉशिंग मशीन 85 826, ये इसका सारा जो है आप देख ले कि इसके अंदर कौन कौन से फंक्शंस हैं। सबसे पहले जो इसके अंदर बात है वो ये है कि जी, ये इन्होंने टेम्पर्ड ग्लास में बनाया हुआ है। ये आप देख सकते हैं, ये टेम्पर्ड ग्लास है। प्रॉपरली इन्होंने इसको टेम्पर्ड में बनाया हुआ, और ये ख़ुद ब खुद बंद हो सकता है, कोई इसके अंदर प्रॉब्लम नहीं आती। एक तो ये बात है। दूसरा ये है कि 85 72 88 से इन्होंने इसको थोड़ा सा वो कर दिया है कि लाइक इसके अंदर इन्होंने सॉफ्टनर की भी फंक्शंस रखी हुई है। लाइक यू शुड यूज़ सॉफ्टनर इनसाइड दिस, कि आप इसके अंदर सॉफ्टनर भी यूज़ कर सकते हैं और वो सारी चीज़ें कर सकते हैं। इसके अलावा एक जो है इसके अंदर 3D स्पेक का इन्होंने फंक्शन रखा है कि अगर आपने देखा होगा, यूजुअली जब आप कपड़े धो रहे होते हैं तो जो सर्प होता है वो जाग की सूरत में ऊपर की तरफ आ रहा होता है, ऐसे ऊपर की तरफ आ रहा होता है। तो नीचे जो कपड़े होते हैं वो नीचे मैले पानी में ऐसे राउंड लगा रहे, तो ऊपर जो जो बेसिक चीज़ है, सर्फ जो है वो ऊपर सारा जमा हो जाता है। तो इसका तोड़ा इन्हें इस मॉडल के सूरत में दिया है कि जी 3D स्प्रे इन जगहों के ऊपर इन्होंने लगाई हुई है। और वो 3D स्प्रे काम ये करती है कि वो प्रेस करती है उस सरफ को आपके कपड़ों के अंदर, ताकि इसकी जो है वो बच जाते हैं। एज वी मेंशन इट हेयर, डीप क्लीन का जो है आपको फंक्शन नज़र आ रहा है। तो डीप का जो क्लीन का जो फंक्शन है, ये वाला, ये जो डीप क्लीन है, इसका बेसिक काम ही वो है कि आप उसको जो है उसके ऊपर ऑन कर ले 3D स्प्रे के ऊपर। एक और इन्होंने फंक्शन इसके अंदर मज़ीद इजाफा करते हुए एयर ड्राई का फंक्शन रखा है। जो लोग ये गिला करते थे कि जी कपड़े ज़्यादा देर तक विट लाइक जब हम कपड़े स्पिनर से निकालते हैं तो ऐसा लगता है वो हम इस्त्री नहीं कर पाते, तो इसके अंदर एयर ड्राई का फंक्शन रखते हुए इससे ये है कि एयर ड्राई से कपड़े आपके मज़ीद खुश्क हो जाएंगे, आपको हीटर लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ती इसके अंदर, और आप उसी वक्त फ़ौरन उसको इस्त्री कर लें। इसके अलावा फंक्शंस की जब हम बात करते हैं तो वो तो नॉर्मली उसी मशीन्स की तरह इन्होंने भी ऑप्शन रखी हुई है। जब हम उसकी बात करते हैं, आप इसके अंदर सारी चीज़ें खुद ही वो कर सकते हैं। ऑटोमेटिक मशीन का जो मतलब है वो ये है कि जी आप उसको पावर ऑन करें, यहाँ से पावर ऑन किया और यहाँ से स्टार्ट बटन दबा दिया, क्योंकि ये जो फंक्शंस है ये सारे इसके अंदर ऑलरेडी सेलेक्ट हुए होते हैं। तो पहले ये पानी जो है लेगा, पानी लेने के बाद उसको मिक्स करेगा, उसके बाद आप इसमें कपड़े डालें। जब आप कपड़े डालते हैं तो कपड़े डालते हुए इसके अंदर ये हो जाता है कि ये पहले वॉश करता है, वॉश के बाद ये स्पिन करेगा, स्पिन के बाद ये रिंस करेगा, और रिंस जब ये करेगा तो उसके बाद जो है फिर आपने इसमें से कपड़े निकाल देने हैं। तो फिर भी आप एक मरतबा उसके ऊपर रिंस एक और करा दे ताकि इसकी जो है सफाई हो जाए और ये बेहतरीन साफ हो के आप जो, ताकि आगे आपके आने वाले दिनों में आपके लिए इसके अंदर कोई ख़राबी का वो ना हो, साफ़ करके रखे चीज़ों को ताकि वो चलता रहे। इसके अलावा
बाकी फंक्शन आप खुद भी सेट कर सकते हैं। प्रोसेस का ये लगा हुआ है इसके अंदर, प्रोग्रामिंग इसके अंदर है कि आप कौन सा प्रोग्राम लगाना चाहते हैं आप खुद ही वो लगा सकते हैं, ये कोई इसके अंदर बात नहीं है। लेकिन मेरी नज़र में ऑटोमेटिक मशीन का यही बेसिक काम है कि वो आप जो है उसको ऑटोमेटिकली ऐसे ही यूज़ कर लें तो वो ज़्यादा बेहतर है, ताकि आपको कोई हैज़ल ना हो। मज़ीद आपको अगर कोई मालूमात इसके बारे में चाहिए तो हायर का नंबर आप नोट कर सकते हैं, 04211114243 04211114243 ये दो नंबर है जो है सॉरी ये एक ही नंबर है, मैंने 2 बार बोल दिया ताकि आपको रिपीट हो सके। तो ये नंबर आप नोट करके हायर के सर्विसेज के लिए कॉल कर सकते हैं। 10 साल जी इसकी वारंटी है मोटर के ऊपर, 1 साल इसकी पार्ट्स की भी वारंटी है। इस मशीन की प्राइस हमने यहाँ पे अपार इलेक्ट्रॉनिक्स में 41,000 रखी हुई है, और 41,000 में हम पिंडी इस्लामाबाद के अंदर इसको डिलीवर करके आपके घर हायर के जो है इंस्टॉलर से आपके घर हम आपके नलके के साथ उसको अटैच करके आपको देते हैं, और फिर आपसे हम 41,000 जो है वो करते हैं। आउटसाइडर्स के लिए आप हमें ऑर्डर कर सकते हैं, जो फ्रेट चार्जेस आपके होते हैं वो हमारे जो कस्टमर्स होंगे उन्होंने पे करने हैं। इसके अलावा बाकी किसी भी इलेक्ट्रॉनिक्स के हवाले से आपको कोई भी मसला आ रहा है तो आपका भाई आपके लिए हाजिर है, आप मेरे नंबर पे कॉल करके मुझे बता सकते हैं। मैं इंशाल्लाह अपना बेस्ट दूंगा आपको कि मैं आपकी बेहतर रहनुमाई कर सकूं और बेहतर तौर पे आपको जो है कोई मदद आपकी